إن الحمد لله نحمده ونستعينه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا ما لكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الهدي كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف القران المجيد بل عجبوا ان جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب اي اذا متنا وكنا ترابا ذلك رجل بعيد قد علمنا ما تنقص الارض منه وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في امر مريض افلم ينظروا الى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والارض مددناها والقينا فيها رواسي وانبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصره وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مبارك فانبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وهدينا به بلدة ميتا كذلك الخروج قد ربطوا لهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في نفس من خلق جديد قال الله تبارك وتعالى في موضع آخر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا مرضت فهو يشفين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد محترم سامعین کرام بزرگوں دوستو ساتھیو اور پیارے بچوں میں نے سورہ شورا سورہ نمبر 26 کی آیت نمبر 80 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے اس مناسبت سے آج جمعے کے خطبے میں میری تقریر کا عنوان ہے کرونا وائرس سے ڈرنے کی ضرورت نہیں اللہ رب العالمین کا بے انتہا شکر اور احسان ہے کہ ہم اور آپ جمعہ کے لیے وقت سے پہلے مسجد کے اندر آ گئے اللہ تعالیٰ اسی طریقے سے پانچوں وقت کی نماز میں وقت سے پہلے مسجد میں پہنچا دے آمین میرے بھائیو کرونا وائرس پوری دنیا میں ایک وبا کی طرح پھیلتا جا رہا ہے چائنا کی دیوار کو چھلانگ کر کے دنیا کے 110 ملکوں سے بھی زیادہ ملکوں تک پہنچ گیا ہے دسمبر 2019 میں چائنا میں شروع ہوا تھا آج 13 مارچ 2020 جمعہ کا دن ہے ہم اور آپ بمبئی انڈیا کے اندر جمعہ کے خطبے میں بیٹھے ہوئے ہیں کہا جاتا ہے کہ اپنے بھارت دیش میں بھی جو آج تک کی رپورٹ ہے 77 لوگ کرونا وائرس سے متاثر ہیں اور ایک آدمی دنیا سے چلے گئے کہا جاتا ہے کہ پوری دنیا میں لگ بھگ 4000 سے زیادہ لوگ کرونا وائرس سے مر چکے ہیں ہم ان کے دکھ درد میں برابر کے شریک ہیں کہا یہ جا رہا ہے کہ 20000 سے زیادہ لوگ متاثر ہیں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ چائنا کے اندر 20000 سے زیادہ لوگ ایسے ہیں چائنا گورنمنٹ نے کورٹ سے کہا ہے کہ ان کو اجازت ملے اور سوئی لگا لگا کر ان کو مار دیا جائے اب یہ وائرس ہے ایسا وائرس ہے بیکٹیریا ہے جراثیم ہے آنکھوں سے نظر نہیں آ رہا ہے بہت بھاری قسم کی دوربین کی ضرورت ہے تو ابھی پوری دنیا کی جتنی دوربین ہے کام ہی نہیں کر رہی ہے گویا کہ پوری دنیا قید خانہ بن گئی ہے ہاسپٹل آپ دیکھ لیجیے تیار کیے جا رہے ہیں سب کو اپنے لپیٹ اور چپیٹ میں لے لیا ہے کرونا وائرس نے اور پوری دنیا کو ہلا دیا ہے کرونا کے ڈر سے گناہ نہیں چھوڑا تھا کیا آتے ہیں منہ پر جو ماسک لگاتے تھے 20 روپے کا ملتا تھا اور آج 200 کے اوپر کا مل رہا ہے کیا دن بدلتے ہیں چکن 200 کے قریب تھا آج 60 روپے بھی مل رہا ہے تو کھانے کے لیے تیار ہیں کیسے دن بدلتے ہیں میرے بھائی مسئلہ یہ ہے ہیلتھ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے کہا ہے
कि पूरी दुनिया में ये बीमारी फैल गया है, ये चाइना वाले ने ऐसा किया है या दूसरे लोगों ने ऐसा किया है, ताकि पूरी दुनिया की मईशत को खराब कर दे, इकोनॉमी को खराब कर दे वगैरह वगैरह लोग बात करते हैं। लेकिन हम तो अपने इस्लाम के हिसाब से सोचेंगे, लेकिन पूरी दुनिया का आसान उर्दू में बात किया जाए तो भट्टा बैठ गया है, कोरोना वायरस ने भट्टा बैठा दिया है। एयरपोर्ट में चले जाइए, सन्नाटा है, लोग सफर कर ही नहीं रहे, यहाँ तक के उम्रे के ऊपर भी पाबंदी लग गई है। तो ये एहतियात के तौर पर है, बात करेंगे उसके बारे में। तो मेरे भाइयों, लोगों ने अपने मुल्कों में आने की पाबंदी लगा दी है, जाने की भी पाबंदी लगाई है, चाइना ने दूसरों पर पाबंदी लगाई, लेकिन अल्लाह की मार ऐसी पड़ी है कि पूरी दुनिया ने उनके ऊपर पाबंदी लगा दी है। असल में ये सब मसला क्यों होता है उस पर भी देखने की जरूरत है, लेकिन हम उनके दुख दर्द में शरीक हैं जो इससे मुतासिर हुए हैं। आप देख लीजिए, चाइना के सदर शी जिनपिंग ने एक मरतबा कहा था अभी जल्द ही 2019 में, नो वन कैन शेक चाइनीज नेशन, के चाइना को हिलाने वाला पूरी दुनिया में कोई भी ताकत नहीं है। मेरे रब ने इस चैलेंज को कबूल कर लिया, बोले हम हैं। और याद रखिएगा, ऐसी बीमारी कब होती है, हम और आप इसलिए ये भी सोच सकते कि कहीं कोरोना वायरस अल्लाह का अजाब तो नहीं, ये भी हो सकता है। वो कैसे, ये बीमारी होती कब है, एक हदीस के अंदर आया, सुनन इब्न माजा किताबुल फितन हदीस नंबर 4019, उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है, या अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या माशर मुहाजिरीन खम्सु नज़र कुली तुम दहिन औज़ु बिल्लाहि अन तुबरिकुहुम ना, ऐ मुहाजिरों की जमात, पांच गुना ऐसे हैं अगर तुम्हारे अंदर हो तो उसकी सजा मिल के रहेगी, और मैं अल्लाह की पना मांगता हूँ, मैं उसमें से तीन ही बयान करूंगा। नंबर एक, लम तज़हर अल-फ़ाहिशत फ़ी क़ौमिन क़त्तु हत्ता युलिनु बिहा इल्ला फ़शा फ़ीहिम अत्ताऊन वलौ जा अल्लती लम तकुन मज़त फ़ी असलाफ़िहिम अल्लज़ीन मज़ौ, जहाँ कुल्ला बुराई होने लगे, हलाल हराम की तमीज खत्म हो जाए, ज़िनाकारी आम हो जाए, जुल्म व ज़्यादती आम हो जाए, तो अल्लाह प्लेग की बीमारी भेजते हैं, टाउन की, और एक ऐसी बीमारी भेजते हैं जो इससे पहले नहीं थी। तो कोरोना वायरस पहले नहीं था, अभी है, हो सकता अल्लाह का अज़ाब हो, तो जहाँ कुल्लम कुल्ला बुराई होगी, ज़िनाकारी आम होगी, जुल्म व ज़्यादती होगी, तो अल्लाह ताला ऐसे आजमाइश में डाल देता है। तो हम और आप हराम गोश्त तो नहीं खाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह बचे हुए हैं, लेकिन हराम माल हम और आप खा रहे हैं, बिल्ला माशाल्लाह। तो जिस तरह हराम गोश्त को छोड़े हुए हैं, हराम माल को भी छोड़ दीजिए, उसका जिक्र है, वलम यनकुस अल-मिक्याल वल-मीज़ान इल्ला उख़ुज़ बिस-सिनीन वशिद्दत अल-मऊन वजौर अस-सुल्तान अलैहि, अगर नाप तौल में कमी होने लगे तो तीन सजा मिलती रहेगी। नंबर एक, बारिश ही नहीं होगी। नंबर दो, नौकरी नहीं मिलेगी। नंबर तीन, जालिम बादशाह को अल्लाह मुसल्लत कर देंगे। हराम गोश्त खाया तो कोरोना वायरस आ गया, हराम माल खाए तो यही सजा मिलेगी। उसके बाद क्या, वलम यमनु ज़कात अमवालिहिम इल्ला मुनउल क़त्र मिन अस-समा वलौल अल-बहाइम लम युंतरु, अगर लोग अपने मालों की जकात नहीं निकालेंगे तो अल्लाह आसमान से कतरा भी नहीं उतारेंगे। वो तो अल्लाह जानवरों पर रहम खाते हुए कतरा उतार देते हैं, यानी बारिश हो जाती है। बस हम ये तीन चीज लेंगे तो मेरे भाई, हो सकता है अल्लाह ने सजा के तौर पर पकड़ लिया हो। अब ऐसा है, ये बीमारी फैलती जा रही है, लोग देखिए मास्क लगा के घूम रहे हैं, एहतियात कीजिए। तो ये नहीं, आप चलिए ट्रेन में जा रहे हैं, सफर कर रहे हैं, दो तीन बार जैसे आपने खांसा, सब लोग आपको घूंघट के देखेंगे, अरे भाई आप तो नहीं गया हो। और मोबाइल फोन के अंदर घंटी बाद में बजती है, कोरोना वायरस पहले बजता है, और खांसी ही से शुरू हो जाता है। आप किसी को फोन लगा रहे हैं, बोया के पूरे भारत देश में मोबाइल फोन को कोरोना वायरस के फोन पर डाल दिया गया है, वो भी घबराहट का एक जरिया है। ठीक है, एहतियात के तौर पर डाला गया है, टीवी के जरिए भी लोगों को जागरूकता पैदा किया जा रहा है, लोगों में जागरूकता पैदा किया जा रहा है, लेकिन उसके जरिए घबराहट भी है। आप देख लीजिए, स्टेशनों पर भी बार बार लोगों से कहा जा रहा है, घबराने की जरूरत नहीं है, घबराने की जरूरत नहीं है। ठीक है,
आइए जरा देखें, लोग बोलते हैं कि साफ सफाई का ख्याल रखिएगा, सही तरीके से रहिएगा। भाई साफ सफाई का तो इस्लाम में 1400 साल पहले ही से है। अगर हम और आप उस साफ सफाई का ख्याल रखते तो दूसरे लोग हमें नहीं सिखाते साफ सफाई किया। जो मुसलमान 5 वक्त वजू बनाता हो उससे और ज्यादा साफ क्यों हो सकता है? 5 वक्त में मिसवाक करता हो उससे अच्छा दांत किसका हो सकता है? और नाक में पानी डालता हो, दुनिया के किसी और धर्म में नाक को साफ करने का नहीं है, लेकिन इस्लाम के अंदर है कि अगर आप रोजे से नहीं है तो खुद नाक में पानी डालिए और फेंकिए। तो सफाई का इतना ख्याल रखा गया है। 5 वक्त वजू बनाए, फिर 5 टाइम की नमाज पढ़े, अब उनको सफाई के बारे में बोलना पड़ेगा मेरे भाइयों? कहा जाता है हाथ की सफाई, इसलिए आप देखिएगा कहीं कहीं पर लोगों ने साबुन रखना छोड़ दिया है। क्या मालूम एक के हाथ का दूसरे में लग जाए, छूतछात। लेकिन इस्लाम के अंदर छूतछात नहीं है। तो मेरे भाइयों, इस्लाम ऐसे मौके पर हमें और आपको सिखाता है अपने ईमान को मजबूत कर लीजिए। बीमारी देने वाला अल्लाह है, बीमारी से शिफा देने वाला अल्लाह है, बीमारी उतारने वाला अल्लाह है, डॉक्टर को सही दवा लिखने की तौफीक देने वाला अल्लाह है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने क्या कहा, वाइजा मरीज तो फहुवा यशफीन, सूरह शूरा सूरह नंबर 26 आयत नंबर 80, कि जब मैं बीमार पड़ता हूँ तो मुझे शिफा देता है, तो शिफा देने वाला अल्लाह है, डॉक्टर को सही दवा लिखने की तौफीक देने वाला अल्लाह है, ये अहम चीज है। तो ऐसे मुनासिबत से हमें और आपको ये ख्याल रखना। नंबर 2, हमें और आपको ये भी ख्याल रखना पड़ेगा कि छूत छात वाली बीमारी नहीं है, यानी एक का दूसरे को लग जाए, दूसरे का तीसरे को लग जाए। हाँ, लेकिन ये कब होगा? जब अल्लाह चाहेंगे, अल्लाह चाहेंगे तभी लगेगा। इसलिए आप किसी को देखिए खांसते हुए तो ये मत बोलिए क्यों खांस रहा, इधर जा उधर जा, नहीं भाई ठीक है। खांसी में भी ये कि जब खांसी आए तो आप अपना हाथ रख लीजिए, फिर इसी तरीके से रुमाल रुमाल हो वो रख लीजिए ताकि पूरी गंदगी उसी के अंदर रहे, और आवाज को जरा दबा के रखिए। इस्लाम ने ये सब तरीका बताया। फिर इसी तरह बहुत सारे लोगों का ऐसा होता है जुकाम आ जाता है, और जब जुकाम आ रहा है तो उसका ख्याल रखिए। कितने लोगों को डकार आती है, तो जब डकार आती है तो लंबी डकार लेते हैं, कस के लेते हैं, मत लीजिए वो। अगर नमाज में डकार आ रही है, कितने लोगों को देखा, अगर सामने ही डकार कर देंगे तो बदबू फैलती है। इसलिए कहा जाता है इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि ऊपर मुंह आदमी कर ले ताकि हवा ऊपर चली जाए, तो नमाजी को भी तकलीफ नहीं होनी चाहिए। छींक आए तो कितने लोग इतना तेज छींकते हैं कि बहुत दूर तक उसका असर चला जाता और पूरा मुंह से निकलता, नाक से निकलता और सबको लग जाता है। इसलिए कपड़ा रखने का या फिर हाथ रखने का ये तो शुरू से बताया गया 1400 साल पहले से। तो अगर इस पर ध्यान देंगे और ये करते रहेंगे तो दूसरे लोगों के बताने की जरूरत क्या पड़ेगी। फिर इसी तरह जमाई आए तो कितने लोग क्या करते हैं, खूब लंबी जमाई करते एकदम खोल देते, खोलिएगा तो अंदर आके घुस जाएगा, बीमारी अंदर आके घुस जाएगी। उसको खूब दबा के रखिए, यानी जहां जमाई आने का रहे मुंह को दबाए रहिए और अंदर ही अंदर दबा दीजिए। लेकिन कितने लोग बोलते भाई दबता नहीं, और सही में नहीं दबता है, तो क्या करने का, हाथ रख लेने का या कपड़ा रख लेने का और उसको मुंह बंद करके ही दबाने का। तो अगर नहीं दबाइएगा तो फिर कुछ ना कुछ आके अंदर घुस जाएगा, तो क्या कीजिएगा? तो इसलिए इस्लाम ने ये सब चीजें इसलिए बताई है ताकि साफ सफाई की तरफ ध्यान दिया जाए। मेरे भाई लोग, जब ऐसे हालात पैदा हो गए हैं तो उन लोगों को भी चाहिए जिनके यहाँ ये चीज आई है कहीं उनसे गलती तो नहीं हुई। तो शी जिनपिंग साहब ने जो एक मर्तबा कहा, आज उनकी हालत ये है कि मुसलमानों की मस्जिद में गए हैं और कहा है कि आप लोग दुआ कीजिए। यही शी जिनपिंग है, मुसलमानों के साथ क्या किया चाइना के अंदर, कितने लोगों को डिटेंशन कैंप में बंद कर दिया, कितने लोगों को डिटेंशन कैंप में बंद कर दिया, मस्जिदों में ताले लगा दिए, बुरके पर पाबंदी लगा दी, बच्चों को खींच खींच कर उनके माओ से अलग किया ताकि वो इस्लाम न सीख सके, कितने लोगों पर जुल्म किया और आज भी डिटेंशन कैंप में रखे हुए हैं। हो सकता है अल्लाह ने उनको सजा दी। वमा यालम जुनूद रब्बिका इल्ला हु, सूरह मुदस्सिर सूरह नंबर 74 आयत नंबर 21, अल्लाह के लश्कर, आपके रब के लश्कर को कोई नहीं जानता मगर अल्लाह ही जानता है। यानी ये भी हो सकता है अल्लाह की तरफ से सजा हो उनके लिए। तो वो मस्जिद में आए और मुसलमानों से कहा कि आप लोग दुआ कीजिए। आज हम और आप मस्जिद ही से भागते हैं, बस हमारी जिंदगी में 3 ही नमाज रह गई है, खत्म।
आठ की खाटी 360 की, आठ वाली जुम्मा की नमाज पढ़ लिए, खाट वाली जनाजे की अगर कोई खास रिश्तेदार रहा तो पढ़ लिए, फिर इसी तरह वही 360 वाली ईद बकरीद की पढ़ ली, अल्लाह अल्लाह खैर सल्लाह। दूसरे लोगों के नजदीक मस्जिद की अहमियत है, वो मस्जिद में आ रहे हैं और हम और आप तकलीफ के वक्त मस्जिद ही छोड़ के भाग जा रहे हैं। देखिए माशाल्लाह जो अपने भारत देश में चल रहा, सबको सलाम। कौन भी सलाम भाई, शाहीन बाग के अंदर जो खवातीन बैठी है सलाम, CAA, NPR, NRC उसके खिलाफ। लेकिन रोड भरो आंदोलन तो हुआ, रोड भरो आंदोलन तो हुआ, मस्जिद भरो आंदोलन आज तक नहीं हुआ है। तो जब तक मस्जिद भरो आंदोलन नहीं कीजिएगा, अल्लाह के वहां आवाज पहुंचेगी कैसे? पहुंचाने वाला चाहिए तब ना। हम और आप दुनिया वालों को सुना रहे हैं, अल्लाह को तो सुना ही नहीं रहे। तो मेरे भाइयों आपकी मस्जिद की अहमियत है। तो ऐसे हालात में जब बीमारी की तरह कोरोना वायरस फैलता जा रहा है, मस्जिद में आकर अल्लाह से मांगिए कि अल्लाह ये बीमारी है उसके लिए तू कोई रास्ता निकाल दे। आपकी नमाज में भी वो तासीर है और इस्लाम के अंदर कुछ चीजों का जो जिक्र हुआ उसको गौर करने की जरूरत है। आप देख लीजिए ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो है आग लग गई, 390 मिलियन जानवर मर गए। दुनिया की कोई ताकत ऐसी नहीं थी जो ऑस्ट्रेलिया की आग को बुझा सके, कोई ताकत नहीं। ऑस्ट्रेलिया की आग बुझी नहीं, वो ताकत हम मुसलमानों के पास है और उस ताकत का नाम है इस्तिस्का की नमाज, बारिश मांगने की नमाज। ऑस्ट्रेलिया में मुसलमानों ने बारिश के लिए नमाज पढ़ी, अल्लाह ने बारिश नाजिल की और ऑस्ट्रेलिया की आग बुझ गई। हम और आप नमाज से भागते हैं, यानी आपकी नमाज में इतनी पावर है और आपकी मस्जिद में इतनी पावर है कि बादशाह लोग आते हैं, नमाज में पावर है कि जंगल की आग बुझ जाती है, लेकिन हम और आप उसी से भागे होंगे। कहा जाता है कि जंगल के अंदर जो आग लगी थी वो चील लोगों ने लगा दी। चील इस्लाम के अंदर है, चील को मारना है। अगर चील खाने काबा के अंदर भी मिल जाए तो वहां भी मारना है। 5 जानवर ऐसे हैं जिसको मारना है। सही मुस्लिम किताबुल हज किताब नंबर 15 हदीस नंबर 1198 5 है, 5 में से चील भी है। अगर हरम के अंदर भी मिल जाए तो उसको मारना, जबकि हरम में दूसरे को मार नहीं सकते, क्यों? वो नुकसान पहुंचाने वाला है। तो वहां चील ने कहा जाता है ऑस्ट्रेलिया में आग को फैलाया, लेकिन क्या किया ऑस्ट्रेलिया वालों ने, चील को छोड़ दिया, ऊंट को मार दिया, ऊंट को मार दिया। और एक चीज और याद रखिएगा, जब ऐसे हालात बनते हैं तो लोगों को अपने ऊपर भी देखना चाहिए कि आखिर ये वायरस फैल क्यों रहा है। कहा जाता है कि चाइना के लोग बहुत गलत गलत चीज खाते हैं और जो आदमी जो खाता है उसका असर होता है। अल्लामा इब्न खल्दून कहते हैं कि अरब के लोग ऊंट खाते हैं इसलिए अरब के लोगों में गर्मी और गुस्सा ज्यादा है, तो वो ऊंट में गुस्सा ज्यादा है और सबर भी ज्यादा है। ऊंट में सबर है इसलिए वो लोगों में सबर है। वो कहते हैं कि तुर्की लोग घोड़ा खाते हैं इसलिए वो लोग बड़े बहादुर होते हैं। अल्लामा इब्न खल्दून रहमतुल्लाह कहते हैं कि अंग्रेज लोग सुअर खाते हैं इसलिए खाने का असर उनके ऊपर होता है, वो सुअर जैसी जिंदगी गुजारते हैं। सुअर को आपने देखा होगा, खिंजीर को, कि अगर उसकी औरत जो है किसी और के साथ चली जाए फीमेल, वो जाने देता है, कोई हर्ज की बात नहीं। तो वैसे ही अंग्रेज लोगों के बारे में अब क्या कीजिएगा, ये जो चीज आदमी खाएगा उसका असर होगा। अल्लामा इब्न खल्दून रहमतुल्लाह कहते हैं कि अफ्रीकी लोग बंदर खाते हैं इसलिए वो लोग नचनिया होते हैं, यानी नाच गाने में बंदर नाचते रहता इसलिए वो लोग नाचते रहते हैं। तो जो चीज जो खाता है उसका असर होता है, इसलिए इस्लाम के अंदर खाने पीने के बारे में भी जिक्र है, क्या खाना है क्या नहीं खाना है। और सूरह मायदा सूरह नंबर 5 तो दस्तरखान ही के बारे में जिक्र है पूरा। तो ये चाइना के लोगों के बारे में ये बयान किया जा रहा है कि वो लोग सांप खाते हैं, बिच्छू खाते हैं, कुत्ता खाते हैं, बिल्ली खाते हैं, चमगादड़ खाते हैं। कुछ लोगों ने कहा कि वो चमगादड़ खाए इसलिए ये बीमारी आई है, अल्लाह ही को बेहतर मालूम है। तो वो सुअर खाते हैं, सांप खाते हैं, यहाँ तक कि उनके छोटे छोटे बच्चे मेढक बीन मेढक को हाथ में ले लेते हैं और चुसनी की तरह चूसते रहते हैं, उसके बाद फेंक देते हैं। सांप को जिंदा पकड़ते हैं और उसको खाते हैं। यानी जितनी भी हराम चीज हो सकती है जिसको इस्लाम ने हराम करार दिया है वो लोग खा रहे हैं, और खाने का असर हुआ, अल्लाह ने उनको पकड़ लिया। मेरे भाइयों इस्लाम के अंदर खाने पीने के बारे में भी बताया गया, क्या खाना है क्या नहीं खाना है। और याद रखिएगा,
इस्लाम ने इंसान की सेहत का ख्याल रखा है, अकल का ख्याल रखा है, अखलाक का ख्याल रखा है। यानी इंसान की सेहत सही रहे, इसी तरह उसकी अकल सही रहे, उसका अखलाक भी सही रहे। इसलिए शराब को कहा जाता है उम्मुल खबाइस, बुराइयों की माँ है। तो अगर वो पी लेंगे तो अकल खत्म हो जाएगी। फिर जाकर सुअर खा लेंगे, वो अंग्रेज की तरह सुअर की तरह करते रहेंगे जैसा चल रहा है। फिर इसी तरह सांप और बिच्छू खाएंगे तो पूरे जिस्म में मसला हो जाएगा। चमगादड़ खाएंगे तो वही होगा। वो लोग एकदम पूरा तल तल के खाते, काटा तला खा रहे हैं, क्या मालूम कैसे उनका दिल मानता है, पता ही नहीं। मर्द लोग भी खा रहे हैं, औरतें भी खा रही है, बच्चे भी खा रहे हैं। इतना ही नहीं बल्कि वीडियो बना बना कर यूट्यूब पे डाल रहे हैं। अरे भाई, एक तो आप लोग गलत कर रहे हो, फिर ऊपर से वीडियो बना बना के डाल रहे हो, तो अल्लाह ने उनको पकड़ा है। मेरे भाई, इस्लाम के अंदर जो है खाने पीने के बारे में जिक्र है, क्या खाना क्या नहीं खाना, तो उसका असर होता है। इसलिए हमारे खाने पीने में भी हलाल चीज होनी चाहिए, पाक चीज होनी चाहिए। आप देखिए इस्लाम के अंदर खाना मना, कौन सा जानवर और कौन से ऐसे जानवर है, जो जानवर ये कचली दांत है ना, ये साइड वाला दांत, उससे जैसे कुत्ता है, आप कुत्ते को देखिएगा जब वो खाएगा तो आए ऐसे करके खा रहा है। शेर है, वो भी साइड वाले दांत से खाते हैं, अरे इस तरह खाते हैं। तो ऐसे जितने जानवर हैं इस्लाम ने उसको हराम करा दिया। फिर इसी तरह वो जानवर जो है परिंदा जो पंजे से शिकार करता है, पंजे से पकड़ता है, जैसे आप गौर कर लीजिए उकाब है, गिद्ध है, चील है, तो ये सब हराम है। वो पंजे से शिकार कर रहा है, वो उसको नहीं खा सकते। और इस्लाम के अंदर जो चीज बताई गई है, तरीका भी बताया गया है। वो लोग तो मुर्दार भी खा लेते हैं, मुर्दार मतलब मरी हुई चीज खा लेते हैं। वो कैसे, माँ के पेट में बच्चा है कहा जाता है, अल्लाह अल्लाह, माँ के पेट में बच्चा है, पेट फाड़ा, पेट को फाड़ दिया, यानी या फिर बच्चा निकला, जैसे भी निकले, बच्चा निकला या ऑपरेशन से निकला, जैसे भी निकला, वो लोग इंसानी बच्चे को भी खाते हैं। कितने गए गुजरे, अब क्या कीजिए, कैसे, मौली साहब बताएं, क्या आ जाता बताते हुए सब चीजें खाते हैं। अब अल्लाह ने जरा सा हिलाया है, शी जिनपिंग ने कहा था ना कि कौन हिला सकता है, तो अल्लाह ने हिला दिया, पूरी दुनिया हिल गई है और इंसान बेबस हो गया। या अय्युहन्नास अंतुमुल फुकरा इलल्लाह वल्लाहुल गनीउल हमीद, सूरह फातिर सूरह नंबर 35 आयत नंबर 15। लोगो, तुम सब के सब अल्लाह के दरबार के भिखारी हो। अल्लाह बेनियाज है, अल्लाह तारीफों वाला है, सब बेबस है, इंसान लाचार है, पूरे साइंस लाचार हो गए, डॉक्टर लाचार हो गए, कोई दवा अब तक मिली नहीं है। लेकिन दुनिया में दवा मौजूद है, पता ही नहीं है कब होगा, पता ही नहीं। तो मेरे भाई हो, हमें और आपको अपनी सेहत के लिए गिजा का भी सही इंतखाब करना होगा। इस्लाम के अंदर है सूरह मायदा सूरह नंबर 5 आयत नंबर 3, حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والمقبوضة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق। इस आयत के अंदर 11 चीजों का जिक्र है जो चीजें हराम है, और भी चीजें हराम है लेकिन इसमें 11 चीजें। अब गौर कर लीजिए, मुर्दार हराम है, मुर्दार नहीं खा सकते, जो भी चीज मरी नहीं, हाँ लेकिन मछली जो है वो खा सकते, जो हलाल है वो हलाल। फिर इसी तरह कहा गया खून है, खून खून जो है वो हराम है, लेकिन कलेजी और तिल्ली वाला खून वो हलाल है। जैसे मुर्दार में टिड्डी भी मिल जाए तो वो हलाल है, और मछली भी, मरी हुई मछली भी हलाल है। फिर इसी तरह यह कहा जा रहा है खून के बारे में, हुर्रमत अलैकुमुल मैतत तो वद्दम वलहमुल खिंजीर, सुअर का गोश्त, वो लोग तो सीधा काटे और तल के खा रहे हैं, और उनके खाने का अंदाज भी देखिएगा, वो लोग लकड़ी पर खाते हैं, लकड़ी पर ये खटाखट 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 ऐसे खाते रहते, पता ही नहीं चलता, चाइना वाले का खाते रहते वो लोग आराम से। फिर हम लोग चाइनीज फूड बहुत खा रहे हैं, जरा संभाल के खाइएगा भाई, चाइना आइटम बहुत खरीद रहे हैं, अब अल्लाह ने उनकी मईशत को भी खराब कर दिया। पूरे दुनिया में कहा जाता है 15,000 करोड़ और उससे भी ज्यादा नुकसान हो गया पूरी दुनिया का, सब लोग खप हो गए, पैसा वैसा सब खत्म हो गया, बड़ा मसला। खाने के बारे में जो कहा गया क्या चीज नहीं खा सकते, गैरुल्लाह के नाम पर जो हो गया जबा कर दिए वहां, उसको नहीं खा सकते। फिर इसी तरह जो जानवर को मार दिया गया है वो नहीं खा सकते। फिर इसी तरह जो जानवर ऊपर से गिर के मर गया उसको नहीं खा सकते।
जानवर ने आपस में लड़ाई किया और मर गए, नहीं खा सकते। किसी जानवर को दूसरे जानवर ने पकड़ लिया है, अगर जिंदा है तो खा सकते हैं, लेकिन अगर मर गया तो उसको नहीं खा सकते। फिर आस्थाने पर जो चढ़ा दिया गया उसको नहीं चढ़ावा नहीं खा सकते। फिर इसी तरह लोग फाल निकालते हैं, नहीं खा सकते। तो जो चीज नहीं खाना है उसकी लिस्ट बताई गई है, लेकिन ज्यादा चीज खाना है मेरे भाइयों, ये सब चीज का भी असर पड़ता है, तो उसका ख्याल रखना जरूरी है। और अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम के अंदर इसके लिए बड़ा एहतियात बताया गया है। तब आइए जरा एहतियात के तौर पर, जो कोरोना वायरस फैला हुआ है, हमें और आपको क्या करना, अपना ईमान मजबूत कर लीजिए। जब तक ऊपर वाला ना चाहे बीमारी मुझे नहीं लगेगी, चाहे जो हो जाए, ला अदवा। इसलिए हदीस के अंदर आया सही बुखारी किताब हदीस नंबर 57:17, ला अदवा, छूत छात नहीं है। अरे तेरी वजह से लग गया, ये तेरी वजह से लग गया, उसकी वजह से लग गया, नहीं, छूत छात नहीं है। एक आदमी खड़े हुए देहाती, उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, देखिए सहरा के अंदर ऊंट जो है किस तरीके से सफेद हिरन की तरह होता है, इतना बेहतर होता होता, और उस ऊंट के अंदर एक खुजली वाला ऊंट घुस जाता है, तो जैसे खुजली वाला ऊंट घुस गया तो सबको खुजली हो गई। इसलिए आप देखिएगा, कुछ लोग लगेगा खुजली वाले के पास बैठे तो हमको भी खुजली पटा दिया किसी ने। इसी तरह देखिएगा, वो खटमल उटमल वाले के पास रहिएगा तो खटमल उटमल आ जाएगा, है वो सब चीज जो चीज फैलती है। लेकिन इसमें भी क्या, जब तक अल्लाह ना चाहे हमको नहीं लगेगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तू तो सही बोल रहा है कि देख अच्छा खासा ऊंट था, एक खुजली वाला ऊंट उसके अंदर घुसा, उसको हो गया। लेकिन एक बात याद रखना, फमन आदल अव्वल, पहले वाले को खुजली किसने दिया था? वो जो पहला ऊंट था जिसको खुजली हुई, उसको खुजली कहां से आई, खारिश कहां से आई, उसका मतलब अल्लाह की तरफ से है। तो हमारा ईमान मजबूत होना चाहिए, कोरोना वायरस मुझको नहीं लगेगा जब तक अल्लाह न चाहे। अल्लाह चाहेंगे तो लग जाएगा, लेकिन एहतियात जरूरी है। इसलिए हदीस के अंदर आया सही बुखारी किताब हदीस नंबर 57:7, वफिर मिन अल मजजूम कमा तफिर मिन अल असद, तुम कोढ़ी से भागो जिस तरीके से शेर को देखकर भागते हो। तो अगर कोई कोढ़ी नजर आ जाए तो भागना है जिस तरीके से शेर को देखकर भागना है। अब कोढ़ी को उनकी शख्सियत की वजह से नहीं भागना है, वो कितना गया गुजरा कोढ़ हो गया, नहीं, बीमारी भागो। तो इसके अंदर एहतियात है, यानी अगर मैं उनके पास जाऊंगा तो मेरा ईमान कमजोर है, उनके साथ रहूंगा तो मैं ऐसा मुझे भी कोढ़ हो जाए। कोरोना वायरस जिनको हो गया है, अगर उनके पास रहेंगे, मेरा ईमान कमजोर है तो मुझे भी हो सकता है, अगर हो गया तो हम ये बोलेंगे देख तेरी वजह से हो गया, जबकि अल्लाह ने दिया है। और याद रखिएगा, अगर होना लिखा रहेगा तो आप चाहे उसके साथ रहे या ना रहे, आप अपने घर पर भी रहिएगा तो वहां पर हो जाएगा, ये होना लिखा है। लेकिन जिसका ईमान कमजोर है, दूसरे को ब्लेम करेगा, तो ये असबाब इख्तियार करना है, बच के रहना है। और याद रखिए, सहाबे कराम ने एहतियात किया है। अब उम्रे के ऊपर जो पाबंदी लगी है, उम्रे के ऊपर, ये एहतियात के लिए, बचाव के लिए। तो कुछ लोग बोलते हैं हमारा ईमान तो इतना मजबूत है, जो होना होगा होगा। सही है भाई, आपका ईमान मजबूत है, जो होना होगा। सऊदी अरब ने पाबंदी क्यों लगा दी? मेरे भाइयों, एहतियात करना भी तकदीर है। जिस तरह बोला ना, जो होना होगा होगा, ये भी तकदीर है, और दवा कराना भी तकदीर है। भाई बुखार उखार लगता है तो दवा लेते कि नहीं लेते? तो लेते। तो आज जब कोरोना वायरस का डर है, तो उम्रे के ऊपर पाबंदी लगी तो लगी, वो भी एहतियात है, बचना है तो बचना, फिर बाद में उम्रा कर लीजिएगा। उम्रे से किसको मना किया गया? तो ये एहतियात, क्योंकि सहाबे कराम की जिंदगी से मिला है। सही बुखारी किताब हदीस नंबर 57:29, उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु मदीना से मुल्क शाम जा रहे हैं, सीरिया जिसको कहा जाता है। तो जैसे करीब पहुंचे तो कुछ लोगों ने कहा, अरे शाम के अंदर जो है ना, वो प्लेग की बीमारी, ताउन की बीमारी फैल गई है, वहां मत जाइए आप। तो एक साबित है अबू उबैदा बिन जर्रा, अफरार मिन कदरिल्लाह, क्या आप अल्लाह की तकदीर से भाग रहे हैं? तो उन्होंने क्या कहा, उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु, ना नफिर्रु मिन कदरिल्लाह इला कदरिल्लाह,
यानी जब उनसे कहा गया कि सीरिया के अंदर फैला हुआ है मत जाइया, तो अबू उबैदा बिन जर्रा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा कि आप तकदीर से भाग रहे हैं। तो उन्होंने क्या कहा कि हाँ मैं तकदीर से तकदीर की तरफ भाग रहा हूं। यानी हमको ये कहा गया है, हदीस के अंदर आया तो अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खड़े हुए, अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खड़े हुए और कहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब तुम सुनो कि किसी जगह पे कोई बीमारी फला तुम अलैहि वहां मत जाओ, और जब तुम वहां रहो और बीमारी फैली हुई है फला तखरुजु फिरार मिनहु तो उस जगह से भागते हुए मत निकलो, जिस जगह हो गई वहां मत जाओ और जहां हो चुकी है तो वहां से डर के मारे निकल के मत भागो। हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा हाँ अल्लाह की तारीफ बयान की और वहीं से लौट के चले आए। तो मेरे भाइयों एहतियात के तौर पर उमरे का वीजा बंद हुआ है और एहतियात के तौर पर ऐसा किया जा रहा है, तो एहतियात के तौर पर हमें और आपको मास्क भी पहनना है, एहतियात के तौर पर कहीं चलना है तो हाथ का सही इस्तेमाल करना है भाई, सही सफाई होनी चाहिए, हर तरफ का ख्याल रखना जरूरी है, लोगों का ख्याल रखना जरूरी है, खांसी अगर आए जमाई आए किसी का छींक आए तो कपड़े का इस्तेमाल करना जरूरी है, ये सब चीज सबसे अहम है, उसका ख्याल रखेंगे तो उसका बड़ा फायदा है। आप और करते हुए चलने और देखें, एहतियात करने में ये है कुल्ला युसीबना इल्ला मा कतबल्लाहु लना हुवा मौलाना वअलल्लाहि फलयतवक्कलुल मुमिनून, सूरह तौबा सूरह नंबर 9 आयत नंबर 51 की जितनी भी मुसीबत है वो अल्लाह ने लिख रखी है और हमारा परवरदिगार अल्लाह है, हम मोमिन आदमी अल्लाह ही पर भरोसा करते हैं। हमें और आपको क्या करना चाहिए, दुआओं का भी इंतजाम करना जरूरी है, दुआ को भी पढ़िए। आजकल लोग मोबाइल फोन में क्या कर रहे हैं, दुआ को सिर्फ शेयर कर रहे हैं, भेज रहे हैं, ए भाई 10 को भेज 20 को भेज, खुद नहीं पढ़ रहे, दूसरों को हम सही बनाना चाहते हैं, दूसरे को सही करना चाहते हैं, दूसरे दुआ पढ़े हम नहीं पढ़ेंगे। यानी शेयर फैक्ट्री हो गई है, मोबाइल फैक्ट्री हो गई, व्हाट्सएप फैक्ट्री हो गई, दुआ खुद भी पढ़िए। اللهم اني اعوذ بك من البرص والجنون والجزام ومن سيء الاسقام، سنن ابي داؤد کی روایت ہے حدیث نمبر 1554 کتاب الصلاۃ کے اندر کہ اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں اس سے پاگل پن سے جنون سے دیوانگی سے کوڑھ سے اور خطرناک قسم کی بیماری سے۔ ये सब जो दुआएं बताई जा रही है इसका इंतजाम करना जरूरी है। हमारी जिंदगी में तो है ही, जितना ज्यादा दुआ करते रहेंगे उसका उतना ही ज्यादा फायदा है। और भी बहुत सारी दुआएं बताई गई है, अगर हमारी लाइफ में पूरी दुआ आ जाए तो देखिए कितनी बड़ी तब्दीली आई है। लेकिन हम और आप क्या करते हैं, उसके चक्कर में नहीं रहते हैं। क्या चीज के चक्कर में है, पैसा कहाँ मिल रहा है, किस तरफ ज्यादा वोट आ रहा है, और उसी का ख्याल रखना जरूरी है। चंद दुआएं मैं आपको बताता हूँ, अपने मोबाइल में रख लीजिए, इसको पढ़ते रहिए, इसका बड़ा फायदा है। एक दुआ तो मैंने बता दी, सूरह नबी दाऊद की रवायत हदीस नंबर 1554 सूरह नबी दाऊद किताब अस्सला اللهم اني اعوذ بك من البرص والجنون والجزام ومن سيء الاسقام، اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں इससे से सफेदी से सफेद हो जाता है, फिर इसी तरह दीवानगी से कोढ़ से और खतरनाक किस्म की बीमारी से, जैसे कोरोना वायरस भी है। लेकिन एक बात और याद रखिएगा, ये कोरोना वायरस की दुआ नहीं है, कुछ लोग शेयर कर रहे हैं कि कोरोना वायरस की ये दुआ है, प्लीज ये दुआ नहीं है भाई, उसके लिए खास नहीं, तमाम खतरनाक किस्म की बीमारी के लिए है ये। फिर इसी तरह एक दुआ और है, सूरह तिर्मिजी किताब उद्दावा हदीस नंबर 3591 اللهم اني اعوذ بك من منكرات الاخلاق والاعمال والهوى، اے اللہ ہم تیری پناہ میں آتے ہیں برے اخلاق سے، برے اعمال سے، بری خواہش سے، یہ بھی دعا پڑھتے رہیے۔ ایک دعا اور ہے سورہ نبی داؤد کتاب الادب حدیث نمبر 5090 اللهم عافني في بدني، اے اللہ میرے بدن کی حفاظت فرما، میرے بدن میں عافیت دے دے۔ اللهم عافني في سمعي میرے کان میں، اللہ میرے کان کو صحیح رکھ۔ اللهم عافني في بصري، اے اللہ میرے آنکھ کو صحیح رکھ۔ چھوٹی چھوٹی دعا ہوا، اس کا ورد کیجئے صبح شام۔ پھر اسی طریقے سے ایک دعا اور ہے، اگر صبح کے وقت پڑھیں گے، صبح کے وقت 3 بار اور شام کے وقت 3 بار، انشاءاللہ کوئی بیماری کا حملہ نہیں ہوگا۔ وہ دعا کیا ہے، سورہ نبی داؤد کتاب الادب کتاب نمبر 40 حدیث نمبر 5088 بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمه شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم،
ये दुआ को सुबह में 3 बार, शाम में 3 बार। इसका फायदा क्या, सुन लीजिए। इस हदीस के रावी है अवाम, अवाम जो उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु के बेटे हैं, उन्होंने जब ये रिवायत बयान की उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से, तो एक मरतबा क्या हुआ, उनके ऊपर पैरालाइज हो गया, यानी फालिश का हमला हुआ। तो अच्छा आप ये कर रहे, ये दुआ बता रहे और आपके ऊपर खुद ही हमला हो गया, फालिश का पैरालाइज हो गया आप। भाई सुन ले, एक दिन ऐसा हुआ मेरे साथ कि मैंने ये दुआ को पढ़ा ही नहीं और मैं गुस्से में था, और जिस दिन मैंने ये दुआ नहीं पढ़ी उसी दिन मेरे ऊपर हमला हो गया, इसलिए मैं ऐसा हो गया, मेरे ऊपर फालिश का असर हो गया, लेकिन ये दुआ सही है। तो मेरे भाइयों, इन जैसी दुआओं का अगर इहतमाम करेंगे, उम्मीद की जा सकती है कि अल्लाह ताला ये तमाम परेशानी से बचाए रखेंगे। बातें और भी करनी थी लेकिन एहतियात से काम लीजिए, जितना हो सके अपने आप को अल्लाह से जोड़िए, दुआओं का इहतमाम कीजिए, और नसीब का जो लिखा है जाना, वो तो उसको जाना है, उसको जाना है, कोई बचाने वाला नहीं है। जितने लोग इस वायरस से मरे हैं, हम उनके दुख दर्द में बराबर के शरीक हैं। हम दुआ करते हैं कि अल्लाह पूरी दुनिया में अमन शांति पैदा कर दे, हमारे मुल्क में अमन शांति पैदा कर दे। अल्लाह हम सब बीमार हैं, तू शिफाए कुल अता फरमा, शिफाए आजिला कामिला अता फरमा, सेहत कामिला अता फरमा। आमीन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।